हेलो फ्रेंड्स, डिवाइन केयर में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि बरसात के मौसम में, मॉनसून में हम कैसे अपनी स्किन की, त्वचा की देखभाल करें, क्योंकि बरसात के मौसम में फंगल इन्फेक्शन और बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। क्या होता है कि बरसात के मौसम में कई बार बारिश हो रही है तो मौसम बहुत अच्छा हो रहा होता है, लेकिन साथ साथ जब धूप निकलती है तो धूप भी बहुत चिलचिलाती भी होती है और एक पसीना, चिपचिप वाली गर्मी जो होती है, हर समय स्वेटिंग या पसीना आने की वजह से, तो उन सब की वजह से हमारी स्किन पर बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं फंगल ग्रोथ के, फंगल इन्फेक्शंस के। इसके साथ साथ क्या होता है, जब हम बारिश में भीग जाते हैं और बहुत जल्दी ही हम अपनी स्किन को साफ़ पानी से ना धोएं या किसी फेस वॉश की हेल्प से ना धोएं, तो क्या होता है, वो पानी हमारी स्किन पे सूख जाता है, ईचिंग होने लगती है और कई बार क्या होता है कि हम अगर पूरा ही भीग गए हैं तो फंगल इन्फेक्शंस या बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा रहते हैं। साथ में हमारे पैर, अगर हमारे पैर सारे भीग गए हैं गंदे कीचड़ के पानी में, जो पैरों की उंगलियों के बीच में है, वहाँ पर फंगल ग्रोथ, फंगल इन्फेक्शन होने शुरू हो जाते हैं। तो यहाँ हमें सबसे पहले एक चीज़ का ध्यान रखना होगा, हमें अपने फेस को बरसात के मौसम में कम से कम 3 बार ज़रूर धोना चाहिए। जिन लोगों की स्किन ड्राई है वो एक बार सिर्फ फेस वॉश से धोएं, अदरवाइज़ प्लेन वाटर से धो लें 2 बार। जिन लोगों की स्किन ऑयली है वो हर बार किसी मेडिकेटेड फेस वॉश से फेस को धोएं, ताकि जो स्किन पे डर्ट आ गई है या पसीने की वजह से पोर्स क्लॉग हो गए हैं वो अच्छे से साफ़ हो जाएं। जब भी नहाकर आएँ तो अपनी बॉडी को अच्छे से पंखे की हवा में सुखा लें, क्योंकि अगर पानी कहीं रह जाएगा या कोई पसीना होगा तो वहीं पर फंगल इन्फेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और जो मैंने आपसे बात की कि पैरों की उंगलियों में अगर पानी रह जाता है, जो फिंगर्स के बीच वाला पार्ट होता है, तो वहाँ भी बैक्टीरियल और फंगल इन्फेक्शन होने शुरू हो जाते हैं। अगर हम कॉस्मेटिक की बात करें तो हमें जो भी हम प्रोडक्ट्स यूज़ कर रहे हैं कॉस्मेटिक में, वो वाटर बेस्ड होने चाहिए। अगर हम मॉइस्चराइज़र की बात करें तो मॉइस्चराइज़र भी वाटर बेस्ड होना चाहिए, और टोनर हमें नॉन अल्कोहलिक यूज़ करना चाहिए, क्योंकि वो हमारी स्किन के पीएच को बैलेंस करेगा। जो लोग आई मेकअप लगाते हैं उन्हें वाटर प्रूफ आई मेकअप प्रोडक्ट्स यूज़ करने चाहिए। ऑल्दो रेनी सीज़न में बहुत हल्का फेस को टचअप करना चाहिए। रेनी सीज़न में हमें अपनी स्किन को एक्सफोलिएट भी ज़रूर करना चाहिए, स्क्रब भी ज़रूर करना चाहिए, हफ्ते में 2 बार कम से कम, ताकि जितने भी डेड सेल्स हैं वो निकल जाएं हमारी स्किन से और स्किन में एक क्लीनलीनेस आए। अगर बारिश का पानी या गंदा कीचड़ का पानी हमारे पैरों में लग गया है तो हमें उसकी भी बहुत केयर करनी चाहिए। जल्दी से, जितनी जल्दी हो सके, हमें अपने पैरों को साफ़ पानी से धोना है। और अगर पॉसिबल है तो एलम, जिसको कि हम फिटकरी भी कहते हैं, एलम में बहुत अच्छी एंटी फंगल और एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ हैं, तो वो भी जो भी फंगल ग्रोथ हो रही होगी उससे हमें बचाएगा। तो हम अपने पैरों को अच्छे से, या अगर हम एलम यूज़ नहीं करना चाह रहे हैं तो कोई एंटी फंगल पाउडर भी हम वहाँ यूज़ कर सकते हैं। धोने के बाद हम पैरों को अच्छे से सुखा लें, क्योंकि अगर वो गीले रहेंगे तो भी उनमें इन्फेक्शन के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। एंड उसके बाद कोई एंटी फंगल पाउडर डाल लें, या एलम को भी हम वहाँ पर, उसके पाउडर को भी हल्का हल्का लगा सकते हैं। इन सब प्रिकॉशन के साथ साथ हमें अपना वाटर इनटेक भी बहुत अच्छा रखना चाहिए मॉनसून सीज़न में, क्योंकि बहुत ज़्यादा पसीना हमें आता है, जिसकी वजह से हमारी बॉडी से काफ़ी पानी शरीर से बाहर निकल जाता है। तो हमें अपनी लिक्विड डाइट को भी बढ़ाना चाहिए। हम पानी का इंटेक भी अच्छा रखें, इसके साथ साथ और लिक्विड डाइट भी हमें ज़रूर लेनी चाहिए। साथ में मॉनसून सीज़न में हमें हरी पत्तेदार सब्जियों को भी अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि उनके थ्रू भी बहुत सारे इन्फेक्शंस हमारी बॉडी में जा सकते हैं। ऑयली फूड भी हमें बहुत कम ही खाना चाहिए, क्योंकि वो भी हमें नुकसान कर सकता है। साथ में हमें विटामिन सी और विटामिन ए के इंटेक को बढ़ाना चाहिए, क्योंकि वो हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करेगा, साथ में हमारी स्किन पर भी बहुत अच्छा ग्लो आएगा।
तो ये सारी जितनी भी मैंने आपसे बात की ये थी कि ड्यूरिंग रेनी सीज़न हमें बारिश के मौसम में कैसे कुछ प्रिकॉशंस लेनी चाहिए ताकि हम अपनी स्किन की अच्छे से देखभाल कर सकें। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी है तो आप अपने जानकार लोगों के साथ ज़रूर डिस्कस कीजिए ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। मैं वीक में एक बार ज़रूर लाइव चैट करती हूँ अपने व्यूअर्स के साथ। अगर आपकी भी कोई क्वेरी हैं तो आप भी मुझसे पूछ सकते हैं। आपने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब किया है तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा और आपको पता चल जाएगा कि मैं कब लाइव आ रही हूँ। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।